हेलो दोस्तों, नमस्ते प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे। आप सभी के लिए मैं एक बन्ना गीत लेकर आई हूँ, क्योंकि आप शादी विवाह चल रहा है, नवंबर का महीना है और मैं एक बन्ना गीत सुनाने जा रही हूँ। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। बन्ना खड़ा है कॉलेजवा के ओट में, कॉलेजवा के ओट में, हथवा किताब ली है बन्नी के सोच में, हो बन्नी के सोच में। बन्ना खड़ा है कॉलेजवा के ओट में, कॉलेजवा के ओट, हथवा किताब ली है बन्नी के सोच में, हो बन्नी के सोच में। सर बनने के ओ मौरू सो है, सिर बनने के ओ मौरू सो है, मौरू संभाले कॉलेजवा के ओट में, कॉलेजवा के ओट में, हथवा किताब ली है बन्नी के सोच में, हो बन्नी के सोच में, हथवा किताब ली है बन्नी के सोच में, हो बन्नी के सोच में। बन्ना खड़ा है कॉलेजवा के ओट में, कॉलेजवा के ओट में, हथवा किताब ली है बन्नी के सोच में, हो बन्नी के सोच में। सिर अंग बनने के ओ जुड़वा सो है, ओ जुड़वा सो है, हो ओ जुड़वा सो है, जुड़वा संहारे कॉलेजवा के ओट में, कॉलेजवा के ओट में, हथवा किताब ली है बन्नी के सोच में, बन्नी के सोच में।